हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल इंडियन विशु यूट्यूबर। फ्रेंड्स, आज मैं अपनी रसोई में सूजी का नाश्ता बनाने जा रही हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना आपसे शेयर करूँ। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए होगा 200 ग्राम सूजी, 3 प्याज बड़ी, 2 बड़े टमाटर, हरा धनिया, एक इनो पाउच, एक मैगी मसाला, आधा ग्लास छाछ और रोजाना के अपने वही रसोई के मसाले। फ्रेंड्स, मैंने ये सूजी जो है अपने कप के, जो चाय वाले कप होता है उससे मेज़र की है। मैंने ये 2 कप लिए हैं और इसमें आधा ग्लास छाछ डाली है और इसमें से थोड़ा सा बचा भी दिया है। मैंने इसका ये पैटर्न तैयार किया है। इस पैटर्न को तैयार करने के लिए हमें वन डायरेक्शन में ही घुमाना पड़ता है, क्योंकि जब हम इसे स्टीम करते हैं तो ये इतना स्पंजी नहीं हो पाता है, इसलिए हम वन डायरेक्शन में घुमाते हैं। इसे मैं अब थोड़ी देर के लिए 10-15 मिनट के लिए उठा के रख दूँगी, क्योंकि ये थोड़ा फूल जाए। इसमें मैंने ये थोड़ा नमक मिलाया है स्वाद अनुसार, 1 पिंच हींग डाली है। हींग डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब मैं इसमें कटा हरा धनिया डालूंगी और बारीक कटी हुई प्याज, जो मैंने आधी प्याज काट रखी है छोटी। और ये सब जो है मैंने फ्राई करने के लिए इसको कट करके रख रखा है। फ्रेंड्स, मैं ये पैटर्न में कटी हुई प्याज और हरा धनिया इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि इसे पैटर्न में मिलाने से ना एक बहुत ही अलग सा फ्लेवर आता है। अगर हम इसे फ्राई ना भी करें ना, तो हमारे घर में हरा धनिए की चटनी हो या फिर केचप हो, उसके साथ भी बच्चे बड़े स्वाद से खाते हैं। ये मेरा पैटर्न एकदम तैयार है। मैं इसे साइड में रखती हूँ और एक बड़ा बर्तन लूँगी। मेरे पास ये भगोना है, इसमें मैं पानी बॉईल करने के लिए रखूँगी। फ्रेंड्स, पानी मैं उतना ही करूँगी जितना मेरे पास, इसमें स्टैंड तो है नहीं मेरे पास, पर मैं एक बाउल रखूँगी स्टैंड की जगह पर। जो बाउल मेरा जो होगा उससे थोड़ा कम पानी रखूँगी। मैंने पानी गैस पर चढ़ा दिया है और मेरे पास एक ये बर्तन है। इसमें मैं थोड़ा 1 से 1.5 चम्मच वेजिटेबल ऑयल लगाऊंगी और जो मैंने पैटर्न तैयार किया है वो इसमें पलट कर स्टीम के लिए रख दूंगी। फ्रेंड्स, वेजिटेबल ऑयल जो है हमारे बर्तन पर बहुत अच्छे से लग जाना चाहिए। अगर हमने ऑयल को अच्छे से नहीं लगाया ना, तो हमारे जो पैटर्न है वो अच्छे से बाहर नहीं निकलेगा। स्टीम होने के बाद वो चिपक जाएगा। अब मैं इसमें एक पाउच इनो ऐड करूँगी। ये मेरा पैटर्न थोड़ा थिक हो गया है फूलने के बाद, तो इसमें मैं थोड़ी छाछ डाल रही हूँ। अब ये मेरा पैटर्न एकदम परफेक्ट है। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। बिल्कुल ऐसा होना चाहिए, ना ही ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला। ये इनो पाउच है। इनो पाउच हम एक ही डालेंगे और इस बात का ध्यान रखें, जब भी हम अपने पैटर्न को पानी में स्टीम करने के लिए रखें तभी आप इनो पाउच ऐड करें। अगर आप पहले डाल देंगे तो उसकी सारी एसिड एयर जो है वो निकल जाएगी और हमारा जो पैटर्न है स्टीम होने के बाद स्पंजी नहीं बनेगा। मैंने ये सारा पैटर्न ऐड कर दिया है इसमें और मेरा पानी भी बॉईल हो चुका है। इसमें मैं एक बाउल रख रही हूँ क्योंकि मेरे पास स्टैंड नहीं है।
ये मैंने उल्टा करके रखा है और इसके ऊपर मैंने ये पैटर्न वाला बर्तन रख दिया है। इसे मैं मीडियम फ्लेम पे 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दूंगी। फ्रेंड्स, आप इसे बीच में एक से दो बार देख सकते हैं। और देखने का सही तरीका ये है कि एक नाइफ़ की मदद से आप इसको इसमें डालकर देखें। अगर हमारे नाइफ़ पे पैटर्न चिपकता है तो अभी अच्छे से पका नहीं है, अगर नहीं चिपकता है तो हमारा पैटर्न एकदम तैयार है। मैं इसको एक कपड़े की मदद से बाहर निकालूंगी। इसे थोड़ी देर ठंडा होने दूंगी, 1 से 2 मिनट। मैं एक प्लेट में इसे कट करके बाहर निकालूंगी। मैं इसके छोटे छोटे कट करूंगी। आप जैसे करना चाहें वैसे कर सकते हैं। मैंने इसके पीसेस कर लिए हैं। मैंने अपने पीसेस को बाहर निकाल लिया है। देखिए मेरे पीसेस कितने स्पंजी हैं, काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं। अब मैं इनको फ्राई करूँगी। फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई गैस पर रख दी है और उसमें मैंने वेजिटेबल ऑयल को काफ़ी अच्छे से गर्म किया है। मैंने इसमें ये आधा चम्मच ज़ीरा डाला है। अगर आपके पास ज़ीरा नहीं है तो आप सरसों के दाने भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं कटी हुई प्याज डाल रही हूँ। मैं प्याज को हल्का भूरा होने तक भूनूंगी और इसमें स्वाद अनुसार नमक डालूंगी। नमक डालने से जो हमारी प्याज है अच्छे से जल्दी ब्राउन हो जाती है। और नमक हम हल्का ही डालेंगे क्योंकि हमने हल्का नमक पैटर्न में भी डाल रखा था। और इसमें मैंने टमाटर ऐड किए हैं। टमाटर को हम ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे। इसमें मैंने आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच लाल मिर्च, और अच्छे से इन्हें मिला दूंगी। इसमें मैं अब पीसेस ऐड कर रही हूँ। सभी पीसेस को धीरे धीरे करके डालें। अगर आप एक साथ डाल देंगे और फिर उनको चलाएंगे तो हो सकता है पीसेस टूट भी जाएं। मैंने सभी पीसेस डाल दिए हैं और इनको अच्छे से मिला दूंगी। इसमें मैं अब मैगी मसाला ऐड करूंगी। मेरे पास ज़्यादा है तो मैं स्पून से डाल रही हूँ, आधा चम्मच। पर अगर आपके पास पाउच है तो आप एक पाउच पूरा डाल सकते हैं। इनको धीरे धीरे मिलाएंगे ताकि जो हमने मसाला तैयार किया है वो काफ़ी अच्छे से मिल जाए और चिपक भी जाए। फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा और लाइक बटन को हिट करना मत भूलिएगा और साथ में मुझे सब्सक्राइब भी कीजिएगा और मुझे भी सपोर्ट कीजिए ताकि मैं भी आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो आगे लेकर आऊँ। मैंने इसमें ये धनिया पत्ती ऐड की थी थोड़ी सी और मेरा ये सूजी का नाश्ता बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ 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 ज़रूर मुझे बताइएगा और लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।